नमस्ते, मेरा नाम है शिल्पी। आज हम एक काढ़ा बनाएंगे। वेदर चेंज हो रहा है और ऐसे वेदर में कोल्ड, कफ, वायरल फीवर बहुत ज़्यादा होता है, तो हमें होम रेमेडीज़ यूज़ करनी चाहिए। डॉक्टर के पास तो जाना ही चाहिए, लेकिन साथ ही साथ हमें होम रेमेडीज़ यूज़ करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं काढ़ा बनाना। काढ़े के लिए हमें चाहिए 1 बड़े कप पानी। इस पानी को हम बॉईल होने के लिए रख देंगे। और इस काढ़े में डालने के लिए चाहिए तुलसी पत्ती, ये मैंने धो लिया है। अजवाइन, आधा छोटे चम्मच अजवाइन, आधा चौथाई चम्मच, छोटे चौथाई चम्मच हल्दी, 2 छोटे टुकड़े गुड़, अदरक के छोटे टुकड़े, काली मिर्च को मैंने क्रश कर लिया है, आप चाहे तो काली मिर्च का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, लौंग और नमक। अब ये पानी जब उबल जाएगा फिर हम काढ़ा बनाना स्टार्ट करेंगे। अब ये पानी उबलने लगा है। अब इसमें हम काढ़ा बनाने का सारा सामान डालेंगे, जैसे ये तुलसी के पत्ते, लौंग, 4-5 लौंग, छोटी कटी हुई अदरक, अजवाइन, कुटी हुई काली मिर्च, ये हल्दी और गुड़ हम बाद में डालेंगे। अब इस पानी को इतना पकाना है कि ये पानी आधा हो जाए, तो इसे पकने देते हैं थोड़ी देर और हम इसे ढक देंगे। इसे ढकने से इसमें जो भी फ्लेवर हैं मसालों के, जैसे अजवाइन और लौंग, वो इसके अंदर ही रहेंगे। जो इसका ऑयल निकलेगा बॉईल होने के बाद वो पानी के अंदर ही रहेगा। अगर हम इसे खुला रख के उबालेंगे तो इसके जो भी फ्लेवर है और इसका जो ऑयल है वो बॉइलिंग वेपर के साथ सारा बाहर आ जाएगा, तो हमें इस फिर काढ़ा को बनाने का कोई मतलब नहीं होगा। इसलिए इसे हम ढक के बनाएंगे और इसे स्लो फ्लेम पे रखेंगे और 5 मिनट लगता है इसे पकने में। 5 मिनट बाद फिर हम इसे चेक करेंगे। अब ये काढ़ा पक चुका है और पानी आधा हो चुका है। इस स्टेज पे हम इसमें ये गुड़ डाल देंगे, ये हल्दी डाल देंगे और अब इसे 5 मिनट ढक के और पकाएंगे। बस इतना पकाना है कि गुड़ इसमें मेल्ट हो जाए और फिर हम गैस बंद कर देंगे। ये काढ़ा सभी यूज़ कर सकते हैं, सभी पी सकते हैं, सिर्फ प्रेग्नेंट लेडीज़ नहीं पी सकते, क्योंकि इसमें जो लौंग डला हुआ है, अदरक है, वो काफ़ी गर्म तासीर का होता है, तो प्रेग्नेंट लेडीज इसे पियेंगे तो उनके लिए हार्मफुल है। इसलिए मेरी सलाह ये है कि प्रेग्नेंट लेडीज़ इस काढ़े को ना पिएं, बाकी सभी इसको यूज़ कर सकते हैं। ये चीज़ ध्यान रखिए कि ये कोई मेडिसिन नहीं है, सिर्फ एक होम रेमेडी है। अगर आपको प्रॉब्लम है तो आप डॉक्टर के पास ज़रूर जाएं, सिर्फ रेमेडी पे आप डिपेंड ना रहें। हाँ, लेकिन अगर रेमेडी होती है तो किसी चीज़ की क्योर जल्दी हो जाती है। अब ये हमारा काढ़ा रेडी हो चुका है। ये देखिए, ये बनने के बाद कुछ ऐसा दिखता है। अब इसे हम छन्नी से छान लेंगे। अब ये काढ़ा हमारा रेडी हो चुका है। अब इसे हम छान लेंगे। अब इस काढ़े में हम ये नमक डाल देंगे।
और इस काढ़े को इतना ठंडा होने देंगे जितनी कि चाय जैसे हम इसे पी सकें। जो हल्दी इसमें डाली है वो बहुत ही अच्छा एंटीबायोटिक होता है, तो उसे वायरल फीवर हो या थ्रोट इन्फेक्शन हो, बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है हमारे लिए। और जो गुड़ है वो आयरन का बहुत अच्छा स्रोत है। अगर हमें वायरल होता है और वीकनेस फील होती है तो आयरन हमें बहुत ज़रूरी होता है, तो गुड़ से इसका टेस्ट भी अच्छा होता है और हमें आयरन भी मिलता है। नमक जो होता है वो हमारे थ्रोट इन्फेक्शन के लिए और कोल्ड के लिए बहुत अच्छा है। तो ये काढ़ा आप बनाइए, अपनी फैमिली में किसी को भी कोल्ड हो, वायरल हो, किसी भी फीवर में आप दे सकते हैं। फैमिली में कोई भी एज ग्रुप में हो उसे दे सकते हैं। बस प्रेग्नेंट लेडीज़ को अवॉइड करना है इस काढ़े को। तो आप इस काढ़े को बनाइए और इसका फ़ायदा लीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।